हेलो व्यूअर्स, हर रोगों का इलाज चैनल में स्वागतम। आप लोग कैसा है? फिर अच्छा रहेगा। तो मैंने आज एक नुस्खा लाया है। ये जो नुस्खा मैंने लाया है खांसी का। ऐसे लोग हैं खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाते हैं, दवाई खा खा के परेशान हो जाते, फिर भी उनको खांसी कमने की नाम नहीं लेता है। तो अभी क्या करना है इस स्थिति में? तो आज मैंने नुस्खा लाया है। ये नुस्खा है आसान है, ये घरेलू नुस्खा है। आप लोगों को इसको करने में आसानी से मिल जाएगा रसोई घर में। तो ऐसा करना है, विश्वास से करना है। मैंने जिस नुस्खा अभी दे रहा है आप लोगों को, ये 100% ये गारंटी है, क्योंकि मैंने हर लोगों को मैंने देता है। जब लोग मेरे पास आता है तो उनको मैंने नुस्खा बता के दे देते हैं, खा के ठीक हो जाता है। तो विश्वास रहना चाहिए। अगर मैंने जो वीडियो दे रहा है, ये वीडियो आप लोग स्किप ना करें, क्योंकि स्किप करने से आप लोग समझ भी नहीं आएगा। ध्यान से सुनना है मैंने क्या बता रहा है आप लोगों को, तो सुन लीजिए। सूखा अदरक तो सब जानते हैं। सूखा अदरक, जो अदरक, अगर सूखा अदरक नहीं रहेगा तो धूप में आप इसको सुखा के पाउडर बना लीजिए। सुखाने के बाद इसको कूट के डिब्बी में भर देना है। जो अगर खुद भी इस प्रयोग कर सकता है, दूसरों को भी दे सकता है। तो इसको भरने के बाद क्या करना है, इसको हर रोज़ 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम को इसको काढ़ा बना के पीना है। काढ़ा बनाना है, जैसे 1 गिलास पानी डालेगा, तो डाल के जब आधा हो जाएगा इसको धीरे धीरे पी जाना है। और आज सूखा अदरक का आप देना आधा चम्मच, ज़्यादा नहीं डालना है, आधा चम्मच डालना है। तो जब आधा चम्मच से कम डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो ज़्यादा हो जाएगा। आप लोग को इसको पीने में आप लोगों को तकलीफ़ भी हो सकता है, लेकिन उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो इसको क्या करना है, सुबह खाली पेट इसको पीना है, दोपहर में खाली पेट इसको पीना है। पीने के बाद देखिएगा थोड़ी दिन में आपका ये जो खांसी है, बलगम अंदर जम गया है, धीरे धीरे इसको निकालेगा। तो जब निकालेगा इसको बाहर फेंक देना, इसको अंदर वापस मत लेना। तो आप लोग देखेगा इसको 1 सप्ताह में आप लोग ठीक हो जाओगे, लेकिन विश्वास के साथ करना है। और एक नुस्खा है मैंने वो भी बता दे रहा है। काली मिर्च तो सब जानते हैं, काली मिर्च और हराड, पीपली का चूरना, इसको काढ़ा बना के आप पीना है। इसको पीना है 2 टाइम, सुबह शाम, वो भी खाली पेट पीना है। तो अगर आप ये 2 करेगा तो आप देखेगा आपका ये जो बीमारी है धीरे धीरे 100% वो आसान हो जाएगा, ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होगा। तो मेरा ये चैनल है, लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए। आज के लिए इतना है।